लड़का इस आईपैड को जादू से पेपर बना देता है और दुकानदार इस लड़के को नए नए आईपैड दिखा रहा होता है। जब भी दुकानदार इस लड़के पूछता है, भाई मेरे दुकान में पेपर कहाँ से आया? जब लड़का बोलता है, ये तो मेरा पेपर है, जब भी दुकानदार का दोस्त आता है और बोलता है, जल्दी जल्दी कंप्यूटर खोलो भाई, आज मेरा सरकारी नौकरी में नाम आने वाला था, जल्दी चेक करो। जब भी दुकानदार बोलता है, अरे भाई मेरा तो कंप्यूटर ही खराब है, चेक नहीं हो सकता, तभी दुकानदार को याद आता है कि इसका एक आईपैड गायब है। उसके बाद ये इस कॉस्ट्यूमर की तलाशी लेने लगता है, लेकिन इसका आईपैड नहीं मिलता है और ये लड़का इस पेपर को लेकर भाग जाता है और एक जगह बैठकर पेपर को आईपैड में बदल देता है और दुकानदार ये सब देख लेता है और इसके साथ बहुत बुरा करता है। लेकिन उसे देखने के पहले कि बजरंगबली जो इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करें, उसके माँ की उम्र बढ़ा देना। उसके बाद ये इन दोनों को भी जादू से भेड़ बना देता है।